नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है देसी उपचार। जैसे कि हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है देसी उपचार, तो इस चैनल पे बताई गई पूरी पूरी जानकारी घर से ही आपके संबंधित होगी, आपके घर में यानी कि आसानी से उपलब्ध होगी और आप उसका शायद इस्तेमाल नहीं जानते होंगे, तो आप इस हमारे द्वारा बताए गए अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइए और हमारे हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। और आपकी कोई भी अगर जो आपका कोई सवाल है, जैसे आप कुछ पूछना चाहते हैं किसी चीज़ के बारे में, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर भेजिए। तो हम आगे आगे आपको बताना चाहेंगे कि आपको यानी कि जैसे खांसी आ रही है, पुरानी खांसी, तो कैसे आप ठीक कर सकते हैं आसानी से। आप चाहे वो आपकी सूखी खांसी आ रही है या गीली खांसी आ रही है, आप चाहें वो 2-3 दिन से आ रही है या फिर 4 या फिर 10-15 दिन से आ रही है, आप काफ़ी काफ़ी चीज़ यानी कि इस्तेमाल कर चुके हैं और दवाई भी खा चुके हैं, नहीं ठीक हो रही, तो उसके लिए आप सिंपल सा सीधा सा एक यानी कि फार्मूला ट्रिक है जो हम आपको बताने जा रहे हैं। वो आपके घर पर ही आसानी से उपलब्ध है। आप शायद उसके बारे में से जानते होंगे या नहीं जानते होंगे, तो मैं बता दे रहा हूँ, आप आसानी से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको करना क्या है, सिंपली जैसे आपको खांसी बहुत ज़ोरों से आ रही है कि तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, ना आप किसी से सही से बात कर पा रहे हैं, ना ही सही से यानी कि रह पा रहे हैं, बार-बार खांसी आ जाएगी, तो आपको करना क्या है सिंपली कि आप जैसे चाय पीते हैं, तो चाय में आप अदरक, खांसी दूर होने के लिए अदरक डालते हैं और साथ में आप तुलसी डालते हैं और आप और भी कुछ मिलाते हैं, जैसे कि आप खांसी आसानी से ठीक हो जाए। लेकिन ठीक नहीं होती तो आपको करना क्या है, आप जैसे जब चाय बनाते हैं, तो चाय बनाने के साथ साथ आप यानी कि अदरक और यानी कि तुलसी तो डालनी है। आप उसी के साथ साथ उसमें आपको काली मिर्च की लगभग ले लीजिए आप 10 से 15 बीज, और उसको पीस लेना है। आपको पीस के आपको उसी चाय में डाल देना है और डाल के आप उसमें लगभग 15 से 10 मिनट तक आपको पकाना है। और जब अच्छी तरह से यानी कि उबल जाए, तो आपको चाय छन्नी की सहायता से छान लेना है। ऐसा करने से आप जब चाय पिएंगे, तो आपको यानी कि आपकी खांसी में आपको राहत मिलेगी और आपसे बलगम की शिकायत है वो भी आपको अच्छे से ठीक हो जाएगी। आपकी चाहे वो पुरानी खांसी हो या फिर आपकी जई जब आपकी नई खांसी हो, चाहे आपकी वो सर्दी की वजह से हो या जुकाम की वजह से या और कोई भी वजह से हो, तो आपकी आज की यानी कि वो खांसी आपकी आसानी से ठीक हो सकती है। तो आपको करना क्या है, जो मैंने बताया, बस केवल यही सिंपली से आपको अपनी यानी कि वो चाय के साथ अपना पीना है और आपकी खांसी आसानी से ठीक हो जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। और क्या हमारी वीडियो और हमारी जानकारी कैसी लगी आप लोगों को आप प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आगे जो आपको किसी और भी यानी कि कोई चीज़ की दिक्कत है या किसी यानी कि बीमारी के बारे में और भी कोई घरेलू जानकारी पूछना चाहते हैं, तो हमारे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए और हमें बताइए कि हमारी वीडियो कैसी लगी। तो जाते जाते हम आपको फिर से कहना चाहेंगे, आपसे निवेदन है कि प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ साथ चलते चलते हम हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। और आपका आज का दिन बहुत मंगलमय हो। इसी के साथ साथ धन्यवाद हमारी वीडियो देखने के लिए।